मूवीज में जो साउंड इफेक्ट होता है वो कैसे रिकॉर्ड किया जाता है, चलिए देखते हैं इस वीडियो में। नंबर 1, मूवीज में जो आप पटाखों की आवाजें सुनते हैं वो कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, मूवीज में जब घोड़े दौड़ते हुए दिखाई देते हैं उस पैरों की आवाज कुछ इस तरह पत्थरों से की जाती है। नंबर 3, मूवीज में जब कोई कीचड़ में चलता हुआ दिखाई देता है उसका साउंड कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड की जाती है।